हेलो दोस्तों, युवा आर्किटेक्ट चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं क्रैक्स के बारे में। जनरली आपने देखा होगा कि जो पुरानी बिल्डिंग्स होती हैं या फिर जो नई बिल्डिंग है जिन्हें बने हुए ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, उनके कॉलम और जो ईंट की चिनाई है उसके बीच का जो जॉइंट है उसमें क्रैक्स पड़े हुए होते हैं। तो इस वीडियो में मैं पहले आपको दिखाऊंगा कि ये जॉइंट्स पे जो क्रैक्स आते हैं ये बेसिकली किस तरीके के दिखते हैं, और बताऊंगा कि इसका रीज़न क्या है, और जब आप नया घर बनाएं तो इसके प्रिवेंशन के लिए आप क्या कर सकते हैं। तो चलिए आज की ये वीडियो शुरू करते हैं। अब देखिए, ये है कॉलम और यहाँ रखा है क्रैक, और क्रैक के बाद से जो है ये ब्रिक वॉल स्टार्ट हो रखी है। बेसिकली ये जो ब्रिक वॉल है जहाँ से स्टार्ट हो रखी है, और ये जो कॉलम है इसके बीच में देखिए कि पूरा क्रैक पड़ा हुआ है। तो दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि इन क्रैक्स का रीज़न क्या है। जो कॉलम और ब्रिक वॉल के जॉइंट पे आते हैं, ये जॉइंट पे ही क्यों आते हैं? तो बेसिकली सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि कॉलम का हमारी बिल्डिंग में काम क्या रहता है। तो बेसिकली जो भी स्लैब पे, जैसे कोई बंदा चलता है, दौड़ता है, या फिर जो हवा चलती है, या फिर हल्के फुल्के जो भूकंप आते हैं, उससे जो वाइब्रेशन होती है स्लैब पे, वो बीम के थ्रू होती हुई, कॉलम के थ्रू होती हुई नीचे फाउंडेशन से जो है, नीचे जो स्ट्रॉन्ग आपका स्ट्रट है, जो हार्ड मिट्टी है, वहाँ पे जा कर के वो सारी वाइब्रेशन न्यूट्रलाइज हो जाती है। तो बेसिकली होता क्या है कि जो भी वाइब्रेशन होती है वो सारे कॉलम झेलते हैं, तो कॉलम जो है हल्के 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 वाइब्रेट होते रहते हैं। तो वाइब्रेट होते रहते हैं, तो ऊपर से इसके ऊपर प्लास्टर तो चढ़ा होता है। तो प्लास्टर बेसिकली ये बिस्कुट की तरह होता है। अब देखिए, ये जो बिस्किट है ये, अब इसके ऊपर अगर मैं इसको वेट करूँगा तो एकदम टूट गया है। देखिए, तो जो सीमेंट का जो मसाला होता है वो भी इसी तरीके से होता है। देखिए, इसके ऊपर हल्का सा मैंने फोर्स लगाया और ये इस तरीके से टूट रहा है। ये देखिए, तो जब इसके ऊपर जो है वो वाइब्रेशन से वेट आता है, तो वैसे तो कॉलम और दीवार के ऊपर पूरा मसाला चढ़ा हुआ होता है, लेकिन होता क्या है कि जब उसमें, जैसे मान लिया ये ब्रिक की दीवार है और ये कॉलम है, तो ये वाइब्रेट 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 हुआ, तो ये मसाला जो है आगे पीछे, ये तो आगे पीछे हो रहा है लेकिन वॉल वहीं पे ही है, तो उसी एरिया में जो है वो क्रैक्स पड़ जाते हैं। तो अब बात करते हैं कि इसकी प्रिवेंशन के लिए, कि आप जब नया घर बनाएं तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं। तो बेसिकली इसका सिंपल सा फंडा है कि एक चिकन मैश आती है, तो चिकन मैश को आप प्लास्टर लगाने से पहले लगा दीजिए, और उसके बाद उसके ऊपर प्लास्टर करिए, तो आपकी वॉल्स की ड्यूरेबिलिटी बढ़ जाएगी और ये क्रैक्स नहीं आएंगे, और आपका घर जो है वो लॉन्ग टाइम के लिए खूबसूरत नज़र आएगा। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिए, और मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।